हे गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज का वीडियो मैं एक ऐसी एप्लीकेशन लाया हूँ जिससे आप कोई भी एक रिंगटोन आप रख सकते हैं। तो अब हम देख लेते हैं। तो उस एप्लीकेशन का नेम है Zedge। एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगी, आपको सर्च करना है। अब मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ। आप बहुत सारे रिंगटोन्स, वॉलपेपर्स दोनों डाउनलोड कर सकते हैं। मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है, मुझे हैरी पॉटर की ज़्यादा अच्छी लगती है। तो जैसे कि कोई भी आप रिंगटोन्स या कुछ भी। सो फ्रेंड्स, अब वॉलपेपर्स की बात करें तो आप जैसे आपको वॉलपेपर्स रखना आप रख सकते हैं। अब रिंगटोन्स की बात करें तो बहुत सारी रिंगटोन्स आएगी, जैसे कि आईफोन 6 की है, लेट मी लव यू की है, फिर नीचे आईफोन X की भी है। ये रही, मैं आपको दिखा देता हूँ। बहुत अच्छी है एप्लीकेशन। तो फ्रेंड्स, आप कोई भी रख पा सकते हैं इसमें रिंगटोन्स। ओके, सो आपको कैसे रखना है, तो आपको इसे इधर क्लिक करना है। उसे ओपन करने के बाद 4 ऑप्शंस आते हैं। एक सेट अ कॉन्टैक्ट, सेट अ नोटिफिकेशन, सेट अ अलार्म साउंड एंड सेट अ रिंगटोन। तो ये आपको रिंगटोन्स नहीं है, तो ये रिंगटोन्स। ये वैसी 2-3 और आएगी। अब मैं एक मैसेज करता हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरे में एक मैसेज आने वाला है 3, 2 और 1। अभी देखिए मैसेज वापिस एक मैसेज करूँगा, बाहर निकल जाऊँगा, वापिस एक मैसेज आएगा। जैसे भी हम ऐसे करके देख लेते हैं, फिर ऐसे कर देते हैं, तुरंत वो चली जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज का ये एप्लीकेशन आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना। इस वीडियो भी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।